हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अवर चैनल वैष्णवी गुड हेल्थ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको खांसी, जुकाम या फिर सर्दी हो गई है तो आप कैसे उससे छुटकारा पा सकते हैं, या फिर आपके बलगम जम गया है तो आप उससे कैसे छुटकारा पा सकते हैं। उसके लिए आपको चाहिए होगी थोड़ी सी हल्दी। ठीक है, यहाँ मैंने आधा चम्मच हल्दी ली हुई है। ठीक है, आधा चम्मच से भी थोड़ी सी कम है हल्दी। अगर आप छोटी टेबल स्पून यूज़ कर रहे हैं, छोटी स्पून यूज़ कर रहे हैं तो आपको हाफ़ लेनी है। फिर उसके बाद आपको ले लेना है हनी। ठीक है, यहाँ मैं डाबर का हनी यानी कि शहद यूज़ कर रही हूँ। आपको उतना ही जितना आपने हल्दी ली है, ठीक है, जितनी टर्मरिक आपने ली है हाफ़ टेबल स्पून, उतनी ही आपको ले लेनी है शहद। ठीक है फ्रेंड, शहद जो है उसमें ग्लूकोज होता है। शहद हमारे बलगम वगैरह को हटाने के लिए बहुत ही मददगार होता है। अब क्या करेंगे, इसको शहद को इसमें हल्दी में मिक्स कर लेना है। देखिए ऐसा पेस्ट आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, आपको मैं बता देती हूँ इसको आपको कब कब खाना है। दोस्तों, आपको इसे दिन में आप इसे 2 से 3 बार खा सकते हैं, इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड रिश्तेदारों में शेयर करिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।